हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल नैज़र ब्लॉग। तो आज मैं ब्लॉग स्टार्ट करने वाली हूँ। आज बज गया है एक बजे से आज मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ और मैं अभी रेडी हो रही हूँ। रेडी होकर मुझे जाना है घर से थोड़ा सा बाहर, और मैं कहाँ जा रही हूँ मैं आपको बताती हूँ। मैंने किया था माइक ऑर्डर, जैसे कि मैंने आपको बताया था, तो वो फाइनली आ गया है। बट हमने क्या किया, वो जो ऑर्डर किया था वो घर पर नहीं किया था, क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं ना कि जल्दी स्टोरी दीजिए, जल्दी डालिए, अपलोड कीजिए, तो इसलिए हमने, हमारे यहाँ थोड़ा सा लेट और हो जाता है, तो हमने हमारे फैमिली फ्रेंड टाइम के उनके शॉप पर वहाँ का हमने एड्रेस दिया था। तो बस अब वहाँ से आ गया है। अभी 12 बजे फ़ोन आया कि वो आ गया है, तो बस अब उसी को लेने जा रहे हैं। और अब देखते हैं कैसा है, सही आया है या नहीं, क्योंकि अभी यहाँ पर घर का एड्रेस देते तो बहुत टाइम लग जाता है। और मैं टाइम वेस्ट ना करती हूँ, फटाफट से जल्दी से लेके आती हूँ और बाकी का जो भी आपके साथ शेयर करती हूँ। कौन सा वाला है? फॉर्च्यून। फॉर्च्यून फॉर्च्यून ठीक है भाई। बेसन रखा हुआ है, बाय वन गेट वन फ्री। ये हैंड वॉश देखना है क्या? शार्जल है ये तो। हैंड वॉश आगे होंगे इधर। एक छलनी ले ली। वो वाइट वाले जो बोल है ना, वो देखना। हाँ, ये वाले फाइबर के नहीं, इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। फाइबर वाले अच्छे लगते हैं। सो गाइज, हमने ले लिया है माइक और अब हम आ गए हैं स्मार्ट बाजार। तो यहाँ से कुछ शॉपिंग करते हैं। ये क्या है? बाजरे का आटा है। नहीं, पर बाजरे का आटा भी गर्मी में ज़रूरत नहीं है ना। पर ये तो रहता नहीं है ना, खराब हो जाता है ना। ये वो वाला अच्छा है, ये भी अच्छा है, मतलब इससे भी अच्छा, पर वो वाला है। वो बासमती है। हाँ, देखते हैं, पर अभी है इतना अर्जेंट नहीं। फॉर्च्यून की है और मधुर। कितना है? 10 kg? 5 के। ठीक। नाउ व्हाट? चल, सब्जी तो जैसे शुरू होकर ख़त्म हो गई ऐसा लग रहा है। कॉमन सब्जी, पत्ता गोभी तो कल ही बनाया था। बस मिर्ची बहुत है। वो क्या है? खरबूजा है क्या? नहीं नहीं नहीं, कहने को सब्जी इतनी सारी है, बट पसंद की एक भी सब्जी नहीं है मुझे। बनाना ले लेता। एप्पल, बनाना। आलू बुखारा तो है, बट कोल्ड स्टोर का है।
अनहेल्दी है। चलिए फर्स्ट वाला फर्स्ट हाय First floor. चलिए हैंड वॉश की वैरायटी अच्छी है। लाइफ बॉय का तो अच्छा नहीं है। ये हो गया मोस्टली। क्या देख रहे हो आप? चिप्स देखना, बट शक्कर पारा वो मैंने भी उधर देखा, वो नहीं मिला। ज़्यादा नहीं, कोई वो चॉकलेट की। ये बताने लग गया बबल्स है। ये कौन सा वाला है? रेड वेलवेट है और एक चॉकलेट वनीला है। चॉकलेट वाला तो ये वाला है। हाँ ये रेड वेलवेट। ये ले लेते हैं। लेने आए थे माइक, जो कि हमने ले लिया। उसके बाद कुछ घर का सामान चाहिए था, उसमें हमको आधा घंटा लग चुका है यहाँ पर और अभी तक घर नहीं पहुँचे हम लोग। एक चीज़ लेने के लिए आए थे और यहाँ कब से खड़े हुए हैं, कभी कुछ ले रहे हैं। तो अब जल्दी से घर चलते हैं और आगे आप हमारे साथ ब्लॉग में बने रहिए। चले चलो। आज बहुत परेड हो गई अपनी निकले थे थोड़ी देर के लिए, ऐसे ही होता है। कोई नहीं, इतना वॉक करनी चाहिए। सफारी सफारी। हाँ कुछ ज़्यादा खास नहीं है। 50% ऑफ प्लेसमेट्स। दस्तरखान ये तो वो है, पर अपने ट्रांसपेरेंट चाहिए ना। बेड शीट्स हैं इधर। सारा हमने घूम लिया है। इसके बाद अब हम चलते हैं सीधा नीचे, बिलिंग करवाते हैं। इसके बाद आपसे घर पे मिलते हैं। आप लोग हमारे साथ ब्लॉग में बने रहिए। Please allow the door to close. Please allow the door to close. ग्राउंड फ्लोर। Ground floor. Thank you for using Omega Elevators.
माइक आ गया है। तो अब चले हम उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसमें 2 तो माइक है, इसमें एक ये सिग्नल रिसीवर है और 3 इसमें अटैचमेंट्स है। एक कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए, एक आईफोन से कनेक्ट करने के लिए और एक जिसके टाइप सी के चार्जिंग केबल नहीं होती है उससे कनेक्ट करने के लिए, और 2 ये माइक है। अब हम इसको आपको कनेक्ट करके दिखाते हैं कि आवाज इसमें कैसी आती है, साउंड क्लियर आता है या नहीं आता है। इसमें ये चार्जिंग केबल आई है गाइस। मैंने आपको माइक तो दिखाई दिया और अब मैं बताता हूँ इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। ये जो अभी आप आवाज सुन रहे हैं ये इसी माइक से सुन रहे हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि इस माइक की साउंड क्वालिटी कैसी है। वैसे गाइस बहुत मेहनत लगी इसको कनेक्ट करने में और इसकी सेटिंग्स चेंज करने में, क्योंकि नॉर्मल में ये चल नहीं रहा है, तो काफी सेटिंग्स चेंज की, काफी वो दूसरा ऐप डाउनलोड किया। तो अब आपको नेक्स्ट वीडियो जो भी मिलेंगी वो एकदम क्लियर साउंड के साथ मिलेंगी। थैंक यू वेरी मच।